अस्सलाम वालेकुम सभी भाइयों को। ये मेरे पास 32R422 का सेट आया था, तो इसमें साउंड नहीं आ रही थी। तो पहले मैंने इसकी आउटपुट चेक की तो आउटपुट के वोल्ट नहीं बन रहे थे। तो मैंने इसका आईसी चेंज किया तो वोल्ट तो बन गए पर साउंड फिर भी नहीं आई। तो फिर इसके पीछे एक ये सिस्टम के पास जो सी है ना, एक ये 4 वाली रिसन लगी हुई थी। इसके आगे ये 4 फ्यूज़ टाइप की रिसें लगी हुई थी, जिनमें से ये 4 नंबर वाली जो सी है ना, ये ख़राब थी। तो ये मैंने चेंज किया, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा सेट ओके हो गया और साउंड भी बेहतरीन आ गई।